तो आइए भक्तजनों, आज हम सुनते हैं सत्यनारायण की कथा। तो बृहस्पतिवार के दिन सत्यनारायण की कथा बोली जाती है। तो आइए सुनते हैं कथा। तो एक गांव में एक राजा और एक रानी रहती थी। तो वो राजा बहुत दानी था, दान करता था, तालाब बनाता था और ब्राह्मणों को भोजन कराता था। लेकिन रानी उसकी बिल्कुल भी ठीक नहीं थी। उसे बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता था कि राजा ये सब करता है। तो एक दिन राजा वन में चले गए। तो रानी ने पीछे से एक साधु आए, उनसे कहा कि हे साधु महाराज, मैं ये सब नहीं करना चाहती, दान पुण्य कुछ भी। तो ऐसा आशीर्वाद दो कि मेरा सब कुछ ख़त्म हो जाए। तो साधु ने कहा कि ठीक है, अगर तू ऐसा ही चाहती है तो ऐसा ही होगा। ऐसा करना, बृहस्पतिवार के दिन लीप लेना, बाल धो लेना, नाखून काट लेना और तेरा धन नष्ट हो जाएगा। ऐसा कह के साधु बाबा चले गए। तो फिर रानी ने गुरुवार के दिन ऐसा ही किया। उसने लीप लिया, चौका लगा लिया, बाल धो लिए और सब ऐसा ही किया। तो धीरे धीरे 7 बृहस्पतिवार उसने ऐसा ही किया और उसका सारा धन नष्ट हो गया। वो गरीब हो गए। अब तो उनके खाने के लाले पड़ गए। राजा ने कहा चलो कहीं वन में चलते हैं, अब तो भोजन के भी लाले पड़ रहे हैं, क्या करें यहाँ रहकर। अब तो रानी को दुख होने लगा कि मैंने ये क्या कर दिया। और फिर एक दिन साधु बाबा वहाँ पर जंगल में आए। तो रानी ने उनसे कहा, हे साधु बाबा, मुझसे बहुत बड़ी भूल हो गई। मैंने बहुत बड़ा गलत किया है। अब मैं फिर से धन वापस चाहती हूँ। फिर से पहले जैसा हो जाए तो मैं इसके लिए क्या करूँ। मैं भी अब दान पुण्य करना चाहती हूँ ताकि फिर से वो सब हो जाए, लेकिन इसके लिए मैं क्या करूँ। तो साधु बाबा ने कहा कि बेटी, अगर तू ऐसा ही चाहती है तो फिर से 7 बृहस्पतिवार व्रत करना और दान पुण्य करना, पीले ही कपड़े पहनना, पीला ही खाना, पीले वस्त्र पहनकर सत्यनारायण की कथा बोलना और सबको सुनाना, तो तेरे फिर से धन धान के भंडार भर जाएंगे। ऐसा बोलकर साधु बाबा चले गए। फिर रानी ने ऐसा ही किया। धीरे धीरे उसके हालात ठीक होने लगे, फिर से उनके धन धान भर गए और ऐसी कृपा बरसी कि फिर से सब कुछ ठीक हो गया। अब तो रानी राजा दोनों मिलकर साथ में दान पुण्य करने लगे। तो हे सत्यनारायण भगवान, अपनी कृपा सब पे बनाए रखना और जिन्होंने ये कथा सुनी है, हुकारा भरा है, उनके भी घर धन धान से भरना और ये कथा पूर्ण करना। बोलो सत्यनारायण भगवान की जय। बोलो बृहस्पति देव की जय। बोलो गणेशाय नमः।